हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल सी के फूड में आप सबका स्वागत है। आज मैंने बनाया है लहसुन और हरी मिर्च का अचार, जो आपके खाने की शान बढ़ा देगा। ये सिंपल सी इजी सी रेसिपी है, जो घर में सामान है, मैंने कोई एक्स्ट्रा सामान का यूज़ नहीं किया। ये सामान जो आपके रेगुलर घर में आपको आसानी से मिल सकता है। तो चलिए आइए इसको हम बनाना शुरू करेंगे। सबसे पहले मैं आपको बताना चाहती हूँ कि अगर आप मेरे इस चैनल पर नए आए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, और आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो एक बार लाइक ज़रूर करें, और अपने कमेंट बॉक्स में मुझे ज़रूर बताएं कि आपको मेरी वीडियो कैसी लगी। तो चलिए आइए इस अचार को हम बनाना शुरू करेंगे। हरी मिर्च का अचार बनाने के लिए सबसे पहले हम 1 चम्मच जीरा लेंगे, थोड़ी सी राई लेंगे और थोड़ी सी सौंफ लेंगे। इन तीनों चीज़ों को हमें अच्छी तरह से रोस्ट कर लेना है, अच्छी तरह से इसको भून लेना है। देखिए हमारे जो ये तीनों मसाले हैं वो चटकने शुरू हो गए हैं, और इनके अंदर से इतनी अच्छी खुशबू भी आ रही है। मैंने जो मसाले रोस्ट किए थे उनको मैंने पीस लिया है। ज़्यादा बारीक नहीं पीसना, ना ज़्यादा मोटा पीसना, हल्का सा दरदरा रखना है हमने इसको। देखिए इस तरह से। अब हम गैस के ऊपर दोबारा से कढ़ाई रखेंगे, उसके अंदर डालेंगे ऑयल। 3 से 4 चम्मच ऑयल है, वो गर्म हो गया है। अब इसके अंदर हम डालेंगे ये आधा चम्मच हींग, 1 चम्मच कलौंजी, और हींग को डालने के बाद इसके अंदर अब हम डालेंगे ये लहसुन की कलियाँ। इस 7 से 8 कलियाँ लहसुन की थी, जिसको मैंने लंबे लंबे स्लाइस में इस तरह से काट लिया है। ये देखिए बारीक बारीक। हमने अपने इस अचार में तेल की मात्रा वो थोड़ी सी ज़्यादा रखनी है। लहसुन को हमें सिर्फ 2 मिनट तक भूनना है। उसके बाद ही हम पाएंगे उसके अंदर ये हरी मिर्चें, इसके ऊपर से मैंने इनको धो लिया था और उनको छोटे छोटे पीस में काट लिया था। मिर्चों को हम गैस बंद करके डाल लेंगे। मैंने गैस को बंद कर दिया है। इसके अंदर डालेंगे हम हरी मिर्च, जब हमारी मिर्चें हैं वो अच्छी तरह से मिक्स हो जाए लहसुन के अंदर और मसालों के अंदर, तब हम गैस को ऑन कर लेंगे। देखिए अब हम इसमें डालेंगे काला नमक आधा चम्मच, आधा चम्मच सफ़ेद नमक, थोड़ी सी लाल मिर्च। मिर्च का हम कम यूज़ करें क्योंकि ऑलरेडी ये मिर्च ऑलरेडी इसमें तीखापन है। थोड़ी सी काली मिर्च, और लास्ट में हम डालेंगे वही मसाला जो हमने रोस्ट किया था। ये सब मसाले डालकर हमने अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। देखिए हमारे जो मसाले हैं वो अच्छे से मिक्स हो गए हैं। अब हम इसको स्लो गैस पर 2 मिनट के लिए ढक के रख देंगे। सिर्फ 2 मिनट पकाना हो तो गैस स्लो करके। देखिए हमारे 2 मिनट हो चुके हैं। अब हम
इसको मिक्स कर लेंगे और गैस को बंद कर देंगे। हमारा जो मिर्च का और लहसुन का अचार है वो बनकर तैयार है। तो फ्रेंड्स देखिए, वह लहसुन और हरी मिर्च का अचार है वो बनकर बिल्कुल तैयार है। अगर आप इसके अंदर लहसुन की मात्रा ज़्यादा रखना चाहते हैं तो वो भी रख सकते हैं। मैं क्वांटिटी लहसुन की बहुत थोड़ी रखी है इसके अंदर। तो गाइस, आपको मेरी वीडियो कैसी लगी अपने कमेंट में मुझे ज़रूर बताएं। मेरी वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक यू।